नमस्कार दोस्तों। एक दौर था बिहार का जब बिहार पूरे भारत का लगभग 40% चीनी जो है केले प्रोड्यूस किया करता था। और एक दौर आज का भी है जब पूरी दुनिया आगे बढ़ रही है, हमारा बिहार उस 40% से 2.28% पे आ पहुंचा है। और एट प्रेजेंट अगर हम बात करते हैं तो हमारे बिहार में 11 चीनी मिलें हैं, जिसमें से भी 2 चीनी मिलें नदारत है, 2 चीनी मिलें नहीं चलती है, केवल 9 चीनी मिलें ही चला करती है। लेकिन अब धीरे-धीरे हमारा बिहार प्रगति कर रहा है और खासकर 7 निश्चय योजना 3.0 के तहत, जहां पे 2030 तक हम लोगों ने लक्ष्य लिया है कि भारत के अग्रणी राज्यों में शामिल होने का। तो उसके लिए हमारी जो एग्रो बेस्ड इंडस्ट्री है उसको बेहतर करने की जरूरत है। साथ ही साथ एक ऐसा चीनी उद्योग जहां पे चीनी उद्योग हमारा बेहतर होगा ही होगा, और जो सिट्ठी बचता है उससे हम लोग एथेनॉल यानी कि हम कह सकते हैं बायोफ्यूल की तरफ भी हम लोग अग्रसर कर रहे हैं। बिहार के नए मुख्यमंत्री सम्राट चौधरी बनते ही अपने क्षेत्र यानी कि भागलपुर और बांका के क्षेत्र में उन्होंने कह दिया है कि 2 नए शुगर मिल को वह ओपन करने जा रहे हैं। क्या है पूरी खबर, आइए जरा जानते हैं, समझते हैं और बुझते हैं। तो नमस्कार, मेरा स्वीकार कीजिए। मेरा नाम है आदित्य वैभव और करता हूं आप सभी लोगों का तहे दिल से स्वागत आप सबके अपने चैनल बीपीएससी स्टडी आईक्यू पे। दोस्तों, आपको बताते चले, दक्षिण बिहार के इन 2 जिलों में 200 एकड़ की खुलेगी चीनी मिलें। क्या ये पूरी खबर, आइए जरा समझते हैं। तो सबसे पहले बिहार का नया औद्योगिक अध्याय ओपन अप हो चुका है, जहां पे भागलपुर और बांका में चीनी मिल परियोजना की बात जब हम करते हैं तो यह शुरू होने वाला है। ईख उद्योग विभाग द्वारा यानी कि शुगर केन डिपार्टमेंट के द्वारा कृषि और औद्योगिक विकास का एक एकीकृत विजन, यानी कि हम कह सकते हैं कि प्राइमरी और सेकेंडरी सेक्टर को मिला करके एक इंटीग्रेटेड अप्रोच के साथ इसमें बढ़ाया जा रहा है। जहां हम देख रहे हैं कि योजना का एक राजनीतिक पैमाना होगा, जहां पे 2 लक्षित जिलों को, जहां जिसकी बात अगर हम करते हैं भागलपुर और बांका, जो कि भागलपुर डिवीजन में पड़ता है। पॉइंट टू बी नोटेड, भागलपुर डिवीजन इज द स्मॉलेस्ट डिवीजन ऑफ बिहार। भागलपुर डिवीजन क्या है? तो भागलपुर डिवीजन इज द स्मॉलेस्ट डिवीजन ऑफ बिहार, बिहार का सबसे छोटा डिवीजन है। और ऑब्वियस सी बात है कि इसको डीएम को निर्देश दिया जा चुका है। वहीं अगर हम बात करते हैं तो 100 एकड़ प्रति जिला के आधार पर औद्योगिक भूमि को रखा जाएगा, जहां पे चीनी मिल स्थापन के लिए आवश्यक भूमि जो है इसको दी जाएगी। इतना ही नहीं, 500 एकड़ प्रति जिला यानी कि कृषि विस्तार, गन्ना की खेती बढ़ाने का लक्ष्य है और किसान पंजीकरण के आधार पर इसको किया जा रहा है। आपको बताते चले कि जो भूमि अधिग्रहण और रणनीतिक क्लस्टर की बात जब हम लोग करते हैं तो भागलपुर में पीरपैंती, कहलगांव, सनहौला और गोराजी, ये जो है जमीन की तलाश जारी है इन 4 जगहों पर। वहीं अगर हम बात करते हैं तो बांका में उपयुक्त स्थान की खोज जो है ये प्रगति पर है। यहाँ पे आपको 4 जगह को चुना गया है, जबकि बांका की बात करते हैं तो वहां पे उपयुक्त स्थान की खोज जारी है। वहीं औद्योगिक और कृषि भूमि का अनुपात अगर हम बात करते हैं तो 100 एकड़ औद्योगिक केंद्र, जहां चीनी मिल लगाने के लिए आवश्यक बुनियादी ढांचा है 100 एकड़ औद्योगिक केंद्र के आधार पर, और वहीं 500 एकड़ कृषि जो है परिक्षेत्र, जहां पे गन्ना उत्पादन के लिए लक्षित क्षेत्र है। एक संकुचित औद्योगिक केंद्र मिल एक विशाल कृषि क्षेत्र खेत को संचालित जो है यहाँ पे करेगा। तो दोस्तों, अगर हम बात करते हैं तो औद्योगिक और कृषि भूमि का अनुपात जो है ये इस आधार पे हुआ जा रहा है, जहां पे एक इंटीग्रेटेड तरीके से प्राइमरी को सेकेंडरी से जोड़ा जाएगा, ताकि हमारा बिहार जो है प्राइमरी के साथ साथ सेकेंडरी में भी बूम करे। और ऑब्वियस सी बात है कि जो प्राइमरी पे इतने ज्यादा पॉपुलेशन का लोड है वो धीरे धीरे सेकेंडरी पे जाए, और जब सेकेंडरी बेहतर होगा तो उसके लिए रॉ मटेरियल के लिए जो प्राइमरी है सेक्टर है वो स्वतः जो है बेहतर हो ही जाएगा। इसके साथ साथ किसानों के लिए सीधा और सुरक्षित बाजार कहा जा रहा है। यहाँ पे किसानों के जरिए जो पहले क्या होते थे बिचौलिया, और ऑब्वियस सी बात है इन बिचौलियों से अपना कमीशन करते थे और कमीशन कुछ ज्यादा ही करते थे, जिस कारण से किसानों को वो लाभ नहीं मिल पाता था। और ऐसे कैसे किसान की आय दोगुनी होगी जब तक किसानों को लाभ ना मिले। तो ये बेसिकली इंटीग्रेटेड है और इसके लिए बाजार क्या होता था, स्थिर होता था। वहीं अब क्या किया जा रहा है, तो किसान को सीधी पहुंच की जाएगी, जहां पे स्थानीय चीनी मिल होगी और किसानों को अपनी फसल बेचने के लिए इधर उधर नहीं भटकना पड़ेगा। किसान सीधे मिल को अपना गन्ना बेच सकेंगे, तो बिचौलियों का झंझट खत्म, और इस प्रकार से किसान जो है ऑब्वियस सी बात है बेहतर से बेहतर तरीके से अपनी आय को भी 2x कर सकते हैं। गन्ना की खेती के लिए अगर हम लोग बात करते हैं तो उत्प्रेरक नीतियां हैं, जहां पे किसानों का पंजीकरण, किसानों को रजिस्ट्रेशन शुरू किया गया है। वहीं सरकारी अनुदान यानी कि सब्सिडी, यानी कि सरकार किसानों को गन्ना खेती के लिए अनुदान देगी, और 500 एकड़ उत्पादन का लक्ष्य जो है प्राप्ति करने के तरफ जो है हम लोग जा चुके हैं। ऑब्वियस सी बात है, दोहरे प्रभाव का विश्लेषण भी यहाँ पे किया गया है कि अपस्ट्रीम इसका क्या होगा और डाउनस्ट्रीम औद्योगिक क्षेत्र में हम क्या सकते हैं क्या होगा। तो सबसे पहले कि 500 एकड़ की खेती का लक्ष्य किया जा रहा है किसान का,
इससे क्या होगा कि 100-100 एकड़ में मिल रही है स्थान, और प्रोत्साहन क्या होगा कि सरकारी अनुदान और रजिस्ट्रेशन के लिए, और वहीं रोजगार जो है, नए अवसर और स्थानीय नौकरियां जो है आसपास के लोकल के क्षेत्र में वह लोगों को मिलेगी। इसके अलावा फसल की सीधी बिक्री की सुविधा मिलेगी, और अर्थव्यवस्था की बात करते हैं तो स्थानीय लोगों की आमदनी में वृद्धि यहां से होने की उम्मीद है। इतना ही नहीं, एक आत्मनिर्भरता जो हमारी है वो एक सर्कल बनेगा, एक चेन बनेगा, और जहां पे आत्मनिर्भर आर्थिक चक्र का निर्माण होगा, जहां पे किसानों और स्थानीय लोगों की आमदनी में वृद्धि होगी, जहां पे सरकारी अनुपात और रजिस्ट्रेशन होगा, 500 एकड़ में उन्नत गन्ना उत्पादन होगा, 100 एकड़ में चीनी मिल प्रोसेसिंग यूनिट होगा, और स्थानीय स्तर पर रोजगार को सृजन किया जाएगा, और किसानों और स्थानीय लोगों को आमदनी में से काफी ज्यादा वृद्धि जो है मिलेगी। इसके अलावा रोजगार और क्षेत्रीय विकास का एक नया भविष्य होगा, क्योंकि चीनी मिली खुलने से रोजगार के नए अवसर पैदा होंगे, और इनसे स्थानीय लोगों की आमदनी जो है वह भी बढ़ेगी, और क्षेत्र का विकास तो होगा ही होगा। आप लोग के लिए आज का क्वेश्चन है, बिहार सरकार ने किन जिलों में चीनी मिल खोलने की योजना बनाई है? अपना उत्तर कमेंट बॉक्स में लिख के बताएं। बाकी आप में से कोई भी जन अगर हमारे पेड कोर्स के साथ जुड़ करके अपनी तैयारी को मजबूती प्रदान करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं। हमारे पेड कोर्स की खास बात आपको बताते चले कि हमारे पेड कोर्स की खास बात क्या है। तो हमारे पेड कोर्स में आपको 1100 प्लस घंटे की लाइव क्लासेस के साथ साथ हमारे सारे के सारे टॉपिक्स को आपको बिल्कुल जानदार और शानदार तरीके से कराया जाएगा। मेरे भाई क्या कर सकते हैं, तो आप जो है आदि लाइव कोड का इस्तेमाल करके इस बैच के साथ इनरोल कर सकते हैं हमारे इस बैच में, जहां पे हम सारे 900 प्लस टॉपिक को अच्छे से कवर अप कराते हैं 1100 प्लस घंटे की लाइव क्लासेज में सारे के सारे टॉपिक को। और इसको नॉन नेगोशिएबल है, ये आपको करना ही पड़ेगा। बोलेगा कि सर हमारा 26 जुलाई को प्रीलिम्स का पेपर है, सर उससे पहले क्या फाउंडेशन होगा? नहीं होगा। फाउंडेशन में 8 से 10 महीने लगता है, और कोई क्लेम करता है कि उससे पहले करा देगा, गलत है, फर्जी है, भ्रामक दावा है। फिर प्रीलिम्स के लिए क्या करें, तो हम पहली ऐसी संस्था है जो 100% प्रीलिम्स सपोर्ट प्रदान करते हैं। लाइव प्रीलिम्स क्रैश कोर्स आपको देते हैं, 2 महीने का डेडिकेटेड एमसीक्यू बैच देते हैं, 5100 एमसीक्यू देते हैं, एनसीईआरटी रिकॉर्डेड कोर्स देते हैं, 8 किताबों का सेट देते हैं, सब कुछ आपको मुहैया कराते हैं। इतना ही नहीं मेरे भाई, अगर इन केस मान के चलिए कि ऑब्वियस सी बात है कि हमारा आपका रास्ता जो होता है सिर्फ प्रीलिम्स नहीं आपके सिलेक्शन तक है, तो 4 महीने का डेडिकेटेड आंसर राइटिंग बैच भी इसमें आपको मिलता है। अपार्ट फ्रॉम दैट, अगर हम लोग बात करते हैं कि आपका प्रीलिम्स क्लियर हुआ, जो कि डेफिनेटली होगा, तो 100% आपको स्कॉलरशिप के साथ पूरा का पूरा अमाउंट रिफंड कर दिया जाएगा। इसके अलावा इंटरव्यू गाइडेंस प्रोग्राम, मंथली करंट अफेयर्स मैगजीन, इंडिविजुअल मेंटरशिप, ये सब कुछ आपको इसमें मिल जाता है। तो अगर आपको इस बैच में इंटरेस्टेड है, आपको ईएमआई की भी सुविधा उपलब्ध है, तो आदि लाइव कोड लगा के आप इस बैच में एनरोल कर सकते हैं। चाहे तो ये मेरा नंबर है 8789847319। आप चाहे तो हमको व्हाट्सएप कर सकते हैं, बोलिएगा सर हमको इंटरेस्टेड है बैच में, या फिर आप हमारी टीम से बात करना चाहते हैं तो 9289996924 इस नंबर पे कॉल कर दीजिएगा और बोल दीजिएगा कि सर आदि लाइव कोड हमको लगाना है। बाद में हम बोलेगा सर आपका मेंटरशिप तो मिला ही नहीं। मेरे भाई आदि लाइव कोड लगाइएगा, तभी आपको मेरा मेंटरशिप मिलेगा। साथ ही साथ आपको बताते चले कि ये बेसिकली आप इन कॉल करके बोल दीजिएगा इन पे कि आदित्य सर का मेंटरशिप चाहिए, इस चीज को मेंशन कर दीजिएगा। बाकी आपको बताते चले, अगर आप इस बैच में खुद से भी इनरोल करना चाहते हैं तो स्टडी IQ के ऐप या वेबसाइट जो भी आपको सहूलियत लगे उसमें आप चले जाएंगे। ऐप या वेबसाइट पे जाने के बाद आप क्या करेंगे मेरे भाई, तो देखिए जैसे ऐप या वेबसाइट पे गए, स्टेट पीसीएस पे गए, स्टेट पीसीएस पे जाने के बाद बिहार पे गए, बिहार पे जाने के बाद देखिए बिहार पीसीएस पे गए, बिहार पीसीएस पे जाने के बाद यहाँ पे बाय नाउ पे जाएंगे। बाय नाउ पे जाने के बाद जो भी आपका लैंग्वेज, जिस लैंग्वेज में आपको क्रक्स मटेरियल चाहिए उसमें चुन लेंगे। यहाँ पे आप क्या करेंगे, तो आदि लाइव कोड को लगाएंगे, ADILIVE आदि लाइव कोड को लगाएंगे। जैसे आपने आदि लाइव कोड लगाया 15,999, जो भी आपको जरूरत लगे। अच्छा, मेरी तरफ से भी एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिल जाएगा, आप हमको एक मैसेज कर दीजिएगा और आप इस बैच में एनरोल कर लीजिएगा। याद रखिएगा कोड आदि लाइव ही लगाना है। कॉल आए तो बता दीजिएगा आदित्य सर का मेंटरशिप चाहिए, बाद में मत बोलिएगा सर आपका तो मेंटरशिप मिला ही नहीं। तो चलिए मिलते हैं अगले सेशन में, तब तक के लिए सारे बच्चों को बाय बाय, टेक केयर, थैंक यू एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस सेशन। थैंक यू।